आज भी अगर मिलूं तो तुम्हें गले लगाऊंगा। इतने सालों के गिले शिकवे तुम्हें बैठ के सुनाऊंगा। इंतज़ार में बिताए हर लम्हे का हिसाब चुकाऊंगा। आज भी अगर मिलूं तो तुम्हें गले लगाऊंगा। अकेलेपन और दूरी से अब हम दोनों वाकिफ़ हैं। हाँ, अब हमनवा नहीं पर ना ही मुखालिफ है। सच कहूँ तो हाँ, मैं इस दूरी को फिर से मिटाना चाहूँगा। आज भी अगर मिलूं तो तुम्हें गले लगाऊंगा। ये ज़िंदगी सीधी नहीं, टेढ़ी है, तो यकीनन हमारे रास्ते ज़रूर मिलेंगे। अगर इकरार नहीं तो एक बार करीब आकर देखना। महज तेरी आहट भी मिली तो हम ज़रूर मुड़ेंगे। तेरे दिए खत को भले ही मैंने जलाया है, अब तुझसे कभी मिल ना सकूंगा यह यकीन भी दिलाया है। पर अब भी अगर तेरी एक झलक भी दिखे तो इस टूटे दिल को कहाँ मैं रोक पाऊंगा। आज भी अगर मिलूं तो तुम्हें गले लगाऊंगा। इसकी कोई चीज़ नहीं कि ज़्यादा या कम होगा, ये तो एक एहसास है जो सबके लिए अनमोल होगा। और अगर ये एहसास दिल से हो तो हाँ, इसका होना ही काफ़ी है। उसी तरह अगर गलती खुद से समझ आ जाए तो भले मांगो या ना मांगो, पर हाँ, वो माफ़ी है। और अगर अभी भी ना समझी तो पास आकर समझाऊंगा। आज भी अगर मिलूं तो तुम्हें गले लगाऊंगा। ख्यालों में तो अब भी मैं तेरे साथ रहता हूँ। बात भले तुमसे ना करता पर तेरी ही बात करता हूँ। जो महल हम दोनों ने सपनों में बनाए थे, जितने भी पल थे जो साथ हमने बिताए थे, अगर पूछोगी तो आज भी एक एक पल अच्छे से दोहराऊंगा। आज भी अगर मिलूं तो तुम्हें गले लगाऊंगा। आज भी अगर मिलूं तो तुम्हें गले लगाऊंगा। हाँ, अलग थे हम, जैसे मैग्नेट के नॉर्थ एंड साउथ पोल, पर तभी तो एक दूसरे से अट्रैक्ट हुए थे, जैसे कोई फिल्म हो और हम दोनों इन द मेन रोल। मैं ठहरा चाय का दीवाना और तुम कॉफ़ी में इश्क ढूंढती थी। मुझे तस्वीरों से ज़्यादा मेमोरीज क्रिएट करनी थी और तुम जो वीडियो कॉल पर भी सेल्फीज लिया करती थी। तुम्हें लगता है मैं कम बोला करता था, पर तुम बोलने ही कहाँ देती थी। पर सच कहूँ तो तेरी खिलखिलाहट में कब तक तुम्हें घंटों सुनता रहा और मैं कुछ बोला नहीं, यह एहसास भी नहीं होती थी। हाँ, माना मुझे अपनी फीलिंग्स साफ साफ बोलनी नहीं आती, पर तुम तो कहती थी ना कि तुम दो लाइंस के बीच में क्या लिखा है वो भी आसानी से समझ जाती। अरे मैं तो पसंद भी नहीं था तुम्हें, न जाने किस चीज़ की चिढ़ थी तेरे अंदर। इधर मैं तुमसे बात करने के बहाने ढूंढता और उधर नफरत के बह रहे थे समंदर। पर शायद किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। मिली अपनी नज़र और हुई थोड़ी बात, और अब शायद मैं तुमसे ना दूर था। हाँ, वो अनजाने में हुई तेरे हाथों के स्पर्श मैं भी नहीं भूल सकता। वो पहली नज़र का प्यार तो नहीं था, पर एक ख्याल आई थी कि काश मैं भी तेरी इन आंखों के झील में डूब सकता। फिर क्या, फिर एक दूसरे से रात रात भर बात करना, थोड़ा हंसना, थोड़ा रोना, और न जाने कितने सालों पुरानी यादें कहना। हाँ, हमारे रिश्तों में वक्त का हिसाब किसी ने नहीं रखा, क्योंकि हिसाब तो वो रखते हैं जिन्हें बस वक्त बिताने होते हैं, वो नहीं जो दूरियों के बावजूद भी कॉल पर ही सोते हैं। हमारी नोक झोंक, हमारी तकरार, हाँ, सब मुझे अच्छे से याद है। मेरे गाने तुम्हें सुनने नहीं पसंद, और गाने तो छोड़ो, खाने में भी हमारा बहुत अलग स्वाद है। तो कहती थी ना कि कुछ रिश्ते में कहा नहीं जाता, बस महसूस किया जाता है। तो एक बात बता कि क्या वो महसूस करना बस एक तरफा होता है? हम माना कि अपने रिश्ते रंगीन नहीं थे, पर सफ़ेद रंग ही तो सादगी का प्रतीक होता है। हमारी दोस्ती के आंगन में वो जो इश्क के गूंज गूंज रहे थे, उसे मैंने भी सुना था। साथ में हम कितने अच्छे लगेंगे, इस ख्याल को मैंने अपने ख्यालों में न जाने कितनी बार बुना था। पर हम बहुत अच्छे दोस्त हैं, इस शब्द ने मुझे अपने दायरे में रहना सिखा दिया। तुम्हें लगा मेरी नज़र मेरे जुबान से मुकरती है, पर सच कहूँ तो तुमने ही मुझे बंजारा बना दिया। हाँ, उल्फत ने मुझे दुनिया दिखाई और तेरी मोहब्बत मुझे घर ले आई, पर उस घर में रहने को मुझे कमरे अलग मिले। तुम्हें लगा मुझे मोहब्बत से मतलब नहीं, पर तुमने वो फूल नज़रअंदाज किए जो मेरे अंदर थे खिले। तुम्हें लगा मैं लोगों के आंखों का तारा हूं, तो शायद मेरी जिंदगी में मैं तुम्हें जगह नहीं दे पाऊंगा, पर बस एक बार तो सुनती मेरी कि मैं तुम्हें और तेरे परिवार को अपने परिवार की तरह अपनाऊंगा। पर तुमने तो इश्क नहीं बल्कि गलत फहमियों की एक पक्की गांठ बांध रखी थी, जिसे मैं चाह कर भी तोड़ ना पाया। हो गए अलग हम, और अलग होने के बाद यह एहसास हुआ कि कितनी सारी बातें मैं तुम्हें कभी बोल नहीं पाया।
इसलिए आज तुम पूछो या ना पूछो, मैं अपनी हर बात तुम्हें बताऊंगा, क्योंकि अगर तड़प रहे हैं बिछड़ कर दोनों, तो अब इस दिल को और न तड़पाऊंगा। मैं तुम्हें काट नहीं रहा और ना ही मैं तुम्हें गलत कहता हूँ, बस यूँ समझो कि आज तुम्हें जवाब देना मैं मुनासिब समझता हूँ। वो इश्क के आसियाने में मैं तेरे साथ रहना चाहता था, हाथ थामकर मीलों दूर साथ चलना चाहता था। मैं बंजारा नहीं था, मुझे भी एक घर बनाना था, सारी उम्र साथ रहेंगे, यही मेरा इरादा था। तेरे जाने के बाद आज भी मैं तेरी ही राह देखता हूँ। इसे इंतज़ार तो नहीं कहूँगा, पर यूँ समझो कि तेरे वापस आने की मैं उम्मीद रखता हूँ। अगर ये हमारी ज़िंदगी की मूवी है जिसमें हम दोनों हैं मेन रोल, तो बस थोड़ा करीब आओ और देखो कि कैसे मिलते हैं फिर से ये नॉर्थ एंड साउथ पोल। अगर मिल गई तुम दोबारा तो मेरा सारा सपना पूरा हो जाएगा। वो किताबों और कहानियों में लिखते हैं ना, हमारा आधा इश्क वो उस दिन पूरा हो जाएगा, वो उस दिन पूरा हो जाएगा। दोस्ती या प्यार, ये रिप्लाई नहीं, सवाल है तुमसे कि क्या तुम उसके यार हो या हो फिर वो शिद्दत वाला प्यार। क्या दिल दर्द से भर उठता है जब हो जाए उससे तकरार। क्या फ़ोन बस इसलिए चेक करते हो क्योंकि है उसके मैसेज का इंतज़ार। बताना कभी कि क्या उसके यार हो या हो फिर वो शिद्दत वाला प्यार। वैसे अगर परेशान हो गए इस सवाल से तो घबराना मत, जब तक दिल से आए ना जवाब उसे जाकर बताना मत, क्योंकि अक्सर हम ये जवाब ढूंढे बिना ही कह देते हैं कि हमें प्यार है, और इन उलझनों में दोनों फंस जाते, फिर यह भी ना कह पाते कि हम बस यार हैं। शाहरुख की बोली तो हम सब ने सुनी थी कि हर प्यार दोस्ती है, पर याद रखना कि हर दोस्ती प्यार नहीं। पर अगर उसके होने और ना होने से तुम्हें फर्क पड़े ना, तो जान लेना कि अब वो महज तेरी यार नहीं। ये दोस्ती और प्यार के बीच दूरी नहीं, बस एक कदम का फासला है। पर अगर दूरी सिर्फ एक तरफा तय की जाए तो समझ लेना वहां मसला है। मसला ये नहीं कि तुम प्यार कर बैठे, पर मसला ये है कि बहुत जल्दी ही तुम इजहार कर बैठे, क्योंकि यहां तुम ना सिर्फ एक नए रिश्ते की शुरुआत में हो, बल्कि तुम अपने पुराने रिश्ते को भी खो देने के कगार पे हो। क्या पता कि सिर्फ तुम्हारे अंदर ही सैलाब उठी है, पर उसके भीतर के सागर में ऐसी कोई तूफान ना हो। इसीलिए पूछ लेना ये सवाल खुद से करने से पहले इजहार कि क्या तुम उसके यार हो या फिर हो वो शिद्दत वाला प्यार, शिद्दत वाला प्यार। हाँ, मैं अपनी आंखों में तेरे इश्क का ख्वाब रखता हूँ, थोड़ा पागल हूं ना, इसलिए मोहब्बत को सरेआम रखता हूँ। अरे क्यों लिहाज करूं अपनी मोहब्बत का, जब अपनी लिखावट से भी बस तेरा ही इजहार करता हूँ। तुझे तो समझ आती है ना इन नजरों की बातें, इसलिए तो अक्सर आंखों से ही तुझसे बात करता हूँ। तुझे पता भी नहीं, पर तेरी हर अदा हम समझते हैं। जानबूझकर तड़पाती हो फिर भी तुझसे कुछ ना कहते हैं। मुझे पता है कि मेरा इश्क तुझे बहुत भाता है, इसलिए तो समंदर में रहकर आंख पे निगाह रखते हैं। मेरी शायरी और कविताओं को तू बार बार सुना करती है, मेरे हर एक अल्फाज में खुद को ही ढूंढा करती है। मुझे पता है तू बताती नहीं, पर मन ही मन मुस्कुराती है। तुझे पसंद है मेरा यूं तड़पना, इसीलिए तो तड़पाती है। और तेरी इन्हीं हरकतों की वजह से तो मैं बार बार लिखता रहता हूँ। हाँ, मैं अपनी आंखों में तेरे इश्क का ख्वाब रखता हूँ, थोड़ा पागल हूं ना, इसलिए मोहब्बत को सरेआम रखता हूँ। अरे तेरी खूबसूरती को अगर चांद से ना तुलना करूं तो शायरों की दुनिया में मात खा जाऊंगा। मेरी वाली सबसे अलग है, फिर हंसते हुए ये सबको कहाँ बता पाऊंगा। अरे मोहब्बत में हूं तो आशिक ना कहलाऊं तो क्या कहलाऊंगा। और हाँ, मुझे तेरे साथ जीने की चाह है, तो भला तुझे पाने की कोशिश छोड़ मैं जहर क्यों खाऊंगा। अरे आज तेरे पैरों तले कायनात अपने अल्फाजों से बिछाता हूँ। तू कितनी खास है मेरे लिए ये अपने हर कविताओं से बताता हूँ। मत सोचना कि कभी शब्दों की कमी पड़ जाएगी। अरे तेरे ऊपर लिखूं तो मैं पूरी किताब लिख सकता हूँ। थोड़ा पागल हूं ना, इसलिए मोहब्बत को सरेआम रखता हूँ, इसलिए मोहब्बत को सरेआम रखता हूँ। ट्रस्ट यानी कि भरोसा।
अगर ना हो तो अच्छी खासे रिश्ते को पल में तबाह कर जाती है, और अगर बहुत ज्यादा हो तो बड़ी से बड़ी गलतफहमी को भी झट से खत्म कर जाती है। अरे ये हमारे ऊपर निर्भर करता है कि भरोसा करके मुस्कुराते रहना है, दिल खोल कर एक दूसरे से सारी बातें कहना है, सुख हो या दुख सब में एक दूसरे के साथी बनना है, या फिर बस एक अजनबी रहकर झूठा अपनापन दिखाकर शक अंदर करना और हर बात की गवाही मांगना है। बस याद रखना कि बिना भरोसे के रिश्ते बिल्कुल उस गाड़ी के टायर की तरह होती है, जिसमें हवा बिल्कुल भी नहीं, पर सवारी नजरअंदाज करते हैं। और एक वक्त आता है जब टायर फट जाती है और गाड़ी कहीं की नहीं रहती। इसलिए दो पल की जिंदगी है, खुलकर जिए। कभी कभी अजनबियों पर भी भरोसा कीजिए। क्या पता कि वह अजनबी कल को महज एक अजनबी ना रहे। पर अगर आज भरोसा ना किया तो क्या पता वह अजनबी भी ना रहे। अब देखो, अब मैं ये नहीं कहता कि हर अजनबी पर भरोसा करो। तो फिर भैया किस पर भरोसा करे? हाँ तो सुनो, तो मैं ये नहीं कहता कि हर अजनबी पर भरोसा करो या बस आज बीज बोकर कल से तुम फल की अभिलाषा करो। अरे मैं तो ये कह रहा कि भरोसा उन पर करो जिनसे मिलते ही एक अपनापन सा लगता है, महज घंटों बातों में तुमसे जब वो अपनी पूरी जिंदगी की बातें कहता है। अरे अगर तुम भी उसे अपनी बातें बताने में जब झिझकती नहीं हो, फिर अब भी तुम पर भरोसा कैसे करूं? ये सवाल में उलझती क्यों हूं? चलो माना कि भरोसा करने में वक्त लगता है, पर क्या हो अगर मुलाकात ही चंद लम्हों की हो तो क्या उस लंबे वक्त के इंतजार में उसे अपनाने से कतराओगी? या हमें तो मिले बस एक हफ्ते हुए थे, ये कहकर फिर से तुम अजनबी बन जाओगे। इसलिए कभी कभी दिमाग से ज्यादा तुम दिल की सुनना। अगर दिल कह रहा है कि वह है सच्चा तो उसे तुम अपनों में चुनना, वरना ये दिल और दिमाग की जंग में तुम रो दोगी, और जो हो सकता था अपना कभी, उसे भी इस दुनिया की भीड़ में खो दोगी। मिलना है मुझे तुमसे, यही वो 4 शब्द था जिसे सुनने को मेरी कान तरस गई थी। कॉल ब्लॉक, मैसेज इग्नोर, और जब तेरे दोस्त के थ्रू तुझ तक पहुंचा तो तू मुझ पर ही बरस गई थी। अरे क्लाइमैक्स से तो तूने शुरू किया, पर कहानी जो बताई वो अधूरी थी। डेस्टिनी, स्पेस और खुद के सपने को अगर मान भी लूं तो वो झूठ तूने क्यों बोला? आखिर उसकी क्या मजबूरी थी? अपनी पहली मुलाकात से लेकर अपनी आखिरी मुलाकात तक तूने सिर्फ बातों को अधूरा ही छोड़ा, और जब भी कुछ पूछने की चाह की तो उसे एक नया सवाल बना उसे मेरे तरफ ही मोड़ा था। अगर शुरुआत की बात करूं तो हाँ वो किसी फिल्म के ओपनिंग सीन से कम नहीं था। दोनों की आंखों में अकेलापन तो था, पर चेहरे पर खुशी थी, कोई गम नहीं था। कहते हैं जब किसी को प्यार हो जाता है तो उसके कानों में बस अरिजीत श्रेया की आवाज गूंजती है। लड़के खुद को राहुल और लड़कियां अंजलि समझती है। अब मेरी आवाज को पहली बार किसी ने अरिजीत की आवाज से कंपेयर किया था, पर मुझे वो सब कुछ अच्छा लग रहा था। शायद मैं भी पहली नजर में फिसल गया था। मेरी जिंदगी फिल्मों से तो नहीं चल रही थी, पर हाँ, हर रविवार को मेरा फिल्म देखना पक्का था, क्योंकि मेरी जिंदगी के रिक्शे में जो आगे लगती है ना, ये वही वो चक्का था। तो पूछना चाहती थी ना मुझसे, डू यू बिलीव इन द डेस्टिनी? पर क्या तुझे डेस्टिनी का मतलब पता है? जो तुम्हारे सारे प्लान को एक झटके में देता है मात, जो सपनों की रंगोली में बिना कुछ सोचे ही फेर देता है लात, जो अजनबियों को मिला तो देता है पर ना रहने देता साथ, उसे कहते हैं डेस्टिनी। वही होता है कायनात। एंड यस, आई डू बिलीव इन द डेस्टिनी, क्योंकि अगर ना होता तो उस रात के बाद मैं तुमसे दोबारा मिलने की उम्मीद छोड़ देता, और अगली बार जब पार्टी में तुझे किसी और के साथ देखा तब तुझे देखता नहीं, तुझसे मुंह मोड़ लेता। तू कहती है ना कि कुछ सवाल थे जो तू पूछना चाहती थी, कुछ मेरे सवालों का जवाब भी देना चाहती थी। बस इतना बता कि अगर तू डेस्टिनी पे विश्वास रखती तो किसी और का हाथ क्यों थामी थी? एक अजनबी में अरिजीत को खोज ली तो उस अजनबी को दोबारा खोजने में हार क्यों मानी थी? वो कायनात का करिश्मा था या मेरे प्यार की जीत, जब दोबारा मिले हम और मिल गई अपनी मीत। और अब मेरे पास तुमसे ना सिर्फ बात करने के बहाने थे, बल्कि तेरे अकेलेपन को दूर कर अपने दिल की बात भी तो बताने थे। पता नहीं वो तेरा दिखावा था या फिर था वो तेरा प्यार, जब मेरे हर बात को मान लेती, कभी ना करती थी तो इनकार। तेरे साथ मैंने खुद को पूरा जान लिया था, दिल से कह रहा हूँ, तुझे ही अपना डेस्टिनी मान लिया था। जब तू कहती थी ना
कि हर मोड़ पे मेरा साथ देगी, जब भी गिरूंगा इस जिंदगी की दौड़ में तो उठने के लिए अपना हाथ देगी। मैंने तेरे एक एक शब्द में बस सच्चाई देखी थी। अरे तेरे साथ ही अपनी सपनों की रोटियां सेकी थी। मेरे साथ जब तुम्हें बारिश में भीगना पसंद था, हाथ पकड़कर मीलों दूर चलना तुम्हें पसंद था, फिर आखिर ऐसी क्या कमी आ गई कि मेरे साथ ही तुम्हें घुटन होने लगी? तुझे किसी और की जरूरत पड़ी और मुझसे ही झूठ कहने लगी। माना कि वक्त के साथ साथ हालात, जज्बात और मायने भी जिंदगी के गाड़ी के चार पहिए हैं, पर तूने इस पहिए में जो विश्वास नाम की हवा रहती है उसे ही तो खोल दिया। पूरी बात तो बताई नहीं, बस इट्स नॉट वर्किंग एनी मोर बोल दिया। अरे मेरी जरूरतें और प्रायोरिटी तो हमेशा से तू ही थी। बहुत समझाया खुद को, पर समझ ही ना सका कि अपने रिश्ते में किस चीज की कमी थी। क्या तेरी इस बेवफाई को मैं कायनात का नाम दूं, या तेरे इंतजार में उसी कॉफी शॉप पे एक और शाम दूं? पर मुझे पता है कि तेरे पास कहने को आज भी ना अल्फाज होंगे, ना चेहरे पे माफी की सिलवट और ना तेरे वापस आने के लिवाज होंगे। फिर क्यों सुनूं मैं तेरी बात कि मिलना है मुझे तुमसे? क्या अब यादें भी ले जाना चाहती हो जो जोड़ रखा हूं खुद से? और हाँ, तेरे आखिरी सवाल का बस एक ही जवाब दूंगा, यस, आई डू बिलीव इन द डेस्टिनी। I do believe in the destiny। तुम बहुत इतराती हो, चाहे लूं प्यार से तेरा नाम या बोलो तुझे करने कोई काम। तुम बहुत इतराती हो। अरे महफिल में अगर मेरी शायरी में मिल जाए कोई पैगाम, या फिर याद आ जाए तुम्हें हमारी वो पहली मुलाकात वाली शाम। तुम बहुत इतराती हो। अदाएं, मासूमियत और खिलखिलाहट, अरे इनसे बनती तुम्हारी एक अलग पहचान। तुम साथ हो मेरे तो बढ़ जाती मेरी शान। शिकायतें मुंह पर, जी हाँ शिकायतें मुंह पर तारीफें मेरे पीछे सुनाती हो। तुम बहुत इतराती हो, पर तेरी इसी अदा पर मेरी जान कुर्बान है। तुम हो मेरे साथ मानो खुदा मेहरबान है। अरे तेरे चेहरे पे जो हरदम रहती है मुस्कुराहट, वो मानो मेरे प्यार को सम्मान है। बस यूं ही हमेशा मेरे साथ तुम रहना। चलो तारीफें नहीं, पर मेरे सामने मेरी शिकायतें ही कहना, क्योंकि मेरे सामने तो तारीफ करने में तुम शर्माती हो। तुम बहुत इतराती हो। हाँ, तुम मुझे जानती तक नहीं, पर अब हमारी पहचान हो गई है। अब तक हुई होगी 2-4 बार बातें, पर परिवार वालों में अपने रिश्ते की बात हो गई है। और हाँ, पहले ही बता दूं कि मुझे तुम्हारा कोई ये वो नहीं बनना है। मुझे तो एक दोस्त बनकर हम सफ़र कहलाना है। पता नहीं सामने से ये सब कब कह पाऊंगा, इसलिए आज लिखकर ही तुम्हारी सारी उलझनों को दूर हटाना है। तुम मुझे अपना पाओगी या नहीं, इसके लिए मैं पूरी कोशिश करूंगा, पर अपनों को छोड़ तुम आ पाओगी या नहीं, इस उलझन को मैं अभी दूर करूंगा। शादी का मतलब किसी को छोड़कर किसी के पास जाना नहीं होता है। अगर 2 घरों को जोड़ना है ये सोचकर चले तो ये रास्ता कभी कठिन नहीं होता है। और ये रिश्ते तुम्हें अकेले निभाने थोड़ी हैं। बस थोड़ा वक्त दो और मुस्कुराओ, फिर देखना खुद ही कहोगी कि रब ने बना दी है जोड़ी है। और कभी किसी के पहनावे से किसी के चरित्र की चित्र नहीं होती। अगर संगीत पसंद ना होता तुम्हें तो हमसफर तो दूर, शायद तुम मेरी अच्छी मित्र भी ना होती। और सपने दफनाने होंगे ये तुम्हें किसने कह दिया? चल तेरे सारे सपने हम मिलकर पूरा करेंगे, ये मैंने आज ही तुम्हें वचन दिया। अच्छा हुआ बता दी कि तुम्हें तर्क करने की आदत है। अब से तेरे सारे तर्क कुतर्क से मैं सतर्क रहा करूंगा। जब भी होगी थोड़ी नोक झोंक तो तुम्हें पहले मना कर फिर मैं अपनी बात कहूंगा। तुम बस खुद को बदलने की कोशिश मत करना। जी हाँ, तुम बस खुद को बदलने की कोशिश मत करना। जो ना हो तुम वो बनने की भूल मत करना, क्योंकि अगर मन साफ होना तो तुम सबको भा जाओगी। बस माँ कहकर बुला देना उनको, उसी वक्त तुम बहू से बेटी बन जाओगी। इसलिए मत लाओ ये सवाल मन में, किस रिश्ते को तुम कैसे निभा पाओगी। बस मुस्कुराओ और बढ़ाओ कदम, फिर देखो कैसे तेरे कदमों के साथ साथ खुशियां भी तेरे साथ चलकर आएगी, तेरे साथ चलकर आएगी। बताना जरूरी है कि रुका नहीं हूं, रोका गया हूं, सोया नहीं हूं, सुलाया गया हूं। पकड़ने को तो हाथ थे मगर उन्हीं हाथों से
ठुकराया गया हूं। माना कि गिरकर उठा था खुद के पैरों पर इस खाई में धक्का देकर गिराया गया हूं। अब नहीं रहा तो रो रहे हैं सब, अब नहीं रहा तो रो रहे हैं सब। पर याद करो कि सबके सामने भी एक बार जलाया गया हूं। मैं सोया नहीं हूं, सुलाया गया हूं। कुछ कहते हैं उसकी कहानी अधूरी है, कुछ कहते हैं उसकी बहुत सारी मजबूरी है। पर आज मैं चुप नहीं बैठूंगा, क्योंकि आज जो भी हो बातें बताना जरूरी है। ये इसकी या उसकी किसी एक की बात नहीं, किसी को ठेस पहुंचाने को है मेरे कोई जज्बात नहीं। बस चाहता हूं मिटा सकूं जो सच्चाई से सबकी दूरी है, इसीलिए आज बताना जरूरी है। किसी को बिना कारण किसी का खून करते देखा है? कौन बहकना चाहेगा खुद से जब सबने रावण का अंत होते देखा है? इसलिए कह रहा हूं कि बहका नहीं हूं, बहकाया गया हूं। मजबूरी में इस जाल में फंसाया गया हूं। है गिनती के लोग जो यहां अपना राज चलाते हैं, मजबूरी देखकर वो अपना फायदा उठाते हैं। कुछ की पहुंच तो इतनी है ऊंची, कुछ की पहुंच तो इतनी है ऊंची कि वो वर्दी में लिपटे वतन के रखवालों का भी खुद के सामने सर झुकवाते हैं। तुम मंजिल और मकसद की बात करते हो, यहां तो उनके लिए अपना नाम भी बदलना पड़ता है। कई बार तो जिंदा बच भी जाऊं, पर उनके नाम बचाने को फिर से मरना पड़ता है। आंखों में आंसू और चेहरे पे गम, किस किस को अपनी कहानी सुनाऊंगा? कौन हूं मैं, क्या नाम है मेरा, कितनी बार ये सबको बताऊंगा? वो औहदा, वो शख्स, वो जगह से तो तुम भी अच्छे से वाकिफ हो। कारनामे याद करोगे तो फांसी के सजा की बात भी न मिले उन्हें माफी हो। कुछ कहानी तो खत्म हो गई, कुछ भूले बिखरे पन्नों में अब भी अधूरी है। हाँ, आज बताना जरूरी है। कुछ टुकड़ों में मैंने कई सारे दिल के बात बोल दिए, जो छुपा कर रख देते हैं अपने अंदर, आज वो राज मैंने खोल दिए। अब एक गुजारिश है आपसे भी कि अगर मिले कहीं कुछ बिखरे पन्ने किसी कहानी के, तो उसे नजरअंदाज मत करना। कोई सुनाना चाहे अगर अपनी भी दास्तां, तो उसका तिरस्कार मत करना। क्या पता कि महज आपके सुनने से उसका दिल हल्का हो जाए, वो गलत राह में जाने से बच जाए और आपकी वजह से उसे जीने की एक उम्मीद मिल जाए। क्योंकि इतना तो हमें भी समझ आता है कि हर शख्स बुरा नहीं होता, किसी की ये नियत नहीं बल्कि मजबूरी है। इसलिए सोचा मैंने कि आज ये बताना ज़रूरी है, ये बताना ज़रूरी है। हम यूं ही तो ना मिले होंगे, सच कहा, क्योंकि वो मिलने की कहानी सिर्फ दिखने में एक इत्तेफाक थी। वो रात, वो तूफान, वो बारिश, मानो पूरी कायनात उस दिन अपने साथ थी। अरे याद करोगी पूरी मुलाकात तो एक फिल्म की कहानी लगेगी। चेहरे पर सिर्फ मुस्कान आएगी और वो इत्तेफाक और भी प्यारी लगेगी। क्या पता था कि उस बारिश में हम दोनों साथ में गिले होंगे। शायद इस इत्तेफाक को खुदा ने भी बड़ी फुर्सत में लिखे होंगे। हाँ, हम यूं ही तो ना मिले होंगे। तेरे बिना मुझे अपनी जिंदगी से बस एक ही गिले है, जो सपने देखे थे इसे बेहतर बनाने को, वो रह गए अधूरे हैं। नहीं, इसका इल्जाम मैं तुझे नहीं दे रहा। वो सपने अब कभी पूरे ना हो सकते, बस इतना मैं कह रहा। क्योंकि वो तूफान जो तेरे घर आया था, उसने मेरे भी आशियाने को तबाह कर दिया था। तुम्हें लगा कि मुझे कुछ ना हुआ होगा और मुझे लगा कि शायद तूने दगा दिया था। अगर उधर पूरा घर तेरा टूटकर बिखर सा गया था, तो उन टुकड़ों में तुम्हें मेरे भी कुछ हिस्से तो मिले होंगे। कुछ तो होगी अपनी मिलने की वजह। हम यूं ही तो ना मिले होंगे। मैं तुम्हें भूल पाया या नहीं, ये सवाल पूछने से पहले तुम खुद के अंदर झांकना। अपनी पहली एनिवर्सरी अगर भूल गई तो जाकर अपनी बालकनी से अपने घर के गली को ताकना। यकीन मानना, तुम्हें फिर से वो सारे पल महसूस होंगे, वो खुशियाँ, वो रातें, वो घंटों तक बातें। हाँ, हम यूं ही तो ना मिले होंगे। कितनी आसानी से ये कह दिया ना, कितनी आसानी से कह दिया कि यकीन है तुझे कि मेरे अश्क ना निकले होंगे। जुदाई के बाद तुमसे मेरे कुछ भी ना बिगड़े होंगे। पर तुम्हें क्या पता, पर
तुम्हें क्या पता कि मैं आज भी अपनी मोहब्बत को दिल से मानता हूँ। फिर मिलूं किसी मोड़ पर तुमसे, रब से ये दुआ मांगता हूँ। वो सावन की बारिश में फिर से तेरे साथ भीगना चाहता हूँ। अगर मान भी लिया कि यादें ही काफ़ी एक दूसरे में जिंदा रहने के लिए, पर फिर भी कुछ गलतफहमियाँ तेरे साथ मिटाना चाहता हूँ। तेरी खामोशी को मैंने कभी बेवफाई नहीं समझी है। आखिर ऐसी क्या मजबूरी दिखी मेरी जो तू इतने उलझनों में खुद ही इतनी उलझी है। तुम्हें नहीं दिखा मेरा प्यार कभी, या फिर खुद से ही कहानी तूने अपने दिमाग में बुने होंगे। लिखने को तो अब तक 1000 पन्ने लिख दिए हैं, पर उन 1000 पन्नों में भी तुम्हें बस एक ही नाम मिले होंगे। क्योंकि वो विश्वास, वो यादें, वो आज भी है कि ये पल हमारी ज़िंदगी के महज एक मोड़ होंगे। हाँ, हम यूं ही तो ना मिले होंगे।